सुप्रभात। ये है द AirPods Pro सेकंड जनरेशन। Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high. तो ये है हमारे AirPods Pro सेकंड जन का बॉक्स, हमने इसे खोल लिया है। सबसे पहले आती है थोड़ी डॉक्यूमेंटेशन। यहाँ लिखा हुआ है डिज़ाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया एंड थोड़ी सी डॉक्यूमेंटेशन आती है, तो हम साइड रख देते हैं। इसके बाद हमारे सीधा आ जाते हैं एयरपॉड्स, जिसको हम खोल लेते हैं, निकाल लेते हैं। एंड ये बहुत प्रीमियम फील होते हैं इन हैंड, टू बी ऑनेस्ट। सो इट्स एन एप्पल प्रोडक्ट, तो ऑब्वियसली लाइक मेरे लिए इट्स ऑब्वियस कि एक एप्पल प्रोडक्ट प्रीमियम होगा। नीचे आती है टाइप सी टू लाइटिंग केबल। उसके बाद नीचे ईयर टिप्स आते हैं जो एयरपॉड्स प्रो में अवेलेबल नहीं थे, बट एयरपॉड्स प्रो सेकेंड जेन में अवेलेबल हैं। ये ऑल साइजेस में अवेलेबल है, एक्सेस, मीडियम एंड लार्ज। उसके बाद हम अगर ये एयरपॉड्स को उठाए, ध्यान से देखें, इट फील्स प्रीमियम, ग्लॉसी सा फिनिश है इनका। प्लस जब इन एयरपॉड्स को निकाल देते हैं, इट फील्स लाइक यार एक ईयरफोन उठाए हुए, दीज फील प्रीमियम। लाइक जब आपके ईयर्स में भी है ये, चाहे आपके हाथ में है, ये चीज़ प्रीमियम फील होती है। तो बात करते हैं एयरपॉड्स की सेटिंग्स की। ये एयरपॉड्स में 3 मोड्स हैं। द फर्स्ट इज द ट्रांसपेरेंसी मोड, जिसमें बाहर की आवाज़ आती है एंड अंदर की नहीं। लाइक अगर मैं एक वॉक पे जा रहा हूँ, मेरा नॉइस कैंसलेशन मोड ऑन है, जिसमें मेरे को अपने अंदर की साउंड आती है सारी लाने की, मतलब एंड बाहर की सारी साउंड कैंसिल हो जाती है, मतलब इसमें कुछ भी नहीं आता। इतनी अच्छी साउंड क्वालिटी है इसकी। उसके बाद अगर मेरे सामने दोस्त आ रहे हैं, उस बटन को थोड़ी दबा के रखना है, ऐसा बटन से टच सेंसर, एंड मेरे को बाहर की सारी साउंड बहुत ही अच्छे से आने लग जाएंगी। एंड उसके बाद मैं उसको सुन सकता हूँ कि वो क्या बोलना चाह रहा है। तो उसमें 2-3 मिनट बाद नहीं है, मेरे को वॉक कंटिन्यू करनी है वापस। अब मैं वॉक कर रहा हूँ एंड आसपास बहुत गाड़ियाँ एकदम से जाने लगती है, फिर मेरे को थोड़ी देर इस बटन को दबा के रखना है। एंड जितने भी मोड है, नॉइस कैंसलेशन मोड, ट्रांसपेरेंसी मोड, दोनों ऑफ हो जाएंगे। मतलब इसमें ऑफ का मोड है, फिर आपको बाहर की थोड़ी बहुत साउंड सुनाई देती है एंड अपना गाना मैक्सिमम सुनाई देता है। प्लस इन टच से मैं क्लिक करने में, चाहे मैं होल्ड कर रहा हूँ इसको, एक बहुत प्यारी साउंड आती है, विच फील्स लाइक कि मैं किसी बटन को टच कर रहा हूँ एंड इस वजह से मेरे को प्रेशर डालना होता है टू चेंज द सेटिंग। फिर फील्स की मैं बटन को प्रेस कर रहा हूँ, बट इट्स नॉट अ बटन। लाइक बहुत कूल फील होता है वो। फिर आपको एक अच्छी फीलिंग चाहिए, आप भी एयरपॉड दे सकते हैं ये वाले, नहीं डिस्क्रिप्शन आप वहाँ से जाके ले सकते हैं। अभी आप जो ऑडियो सुन रहे हो वो एयरपॉड से आ रही है। इससे पहले आपने जितनी भी ऑडियो सुनी है वो मेरी ब्लू स्नोबॉल माइक से आई थी, which is a professional mic, and अब आप इसकी माइक क्वालिटी भी सुन सकते हैं। तो बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस की। इसमें एक H2 चिप है। अब बात करते हैं इन ईयरफोन्स में पर्सनल रिव्यू क्या है। अभी तक के सबसे बेस्ट ईयरफोन्स लगे हैं मेरे को ये, चाहे वो फीचर्स में बात करें, चाहे वो साउंड में बात करें। इसकी साउंड बहुत अच्छी है। हाई बीट जो साउंड होते हैं वो भी से बहुत अच्छे सुनाई देते हैं। इसका बेस, मतलब जो बीट्स होती है वो बहुत क्लियर होती है इसमें। अभी तो नए नए हैं मेरे पास, इनको एक बार पूरा ट्राई करूंगा, इनकी बैटरी भी चेक करूंगा और साउंड में इनकी डीप जाके देखूंगा कि कैसे लग रहे हैं मेरे को ये। एंड ये सब जब मेरे को पता चल जाएगा, इसलिए 1 मंथ रिव्यू में लाऊंगा जो आपको इस चैनल में मिलेगा। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट करके ऑन कर दीजिए। सो थैंक यू वॉचिंग। मेरा नाम है क्रिश, आप देख रहे हैं टेक बाइट्स। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। I'm like, if you broke, just say that. Ain't no need to hate. You should know that I don't play that. No, we can't debate. I'm like, if you lame, just say that. Nah, I can't relate, but you should know that we don't play that.